दोस्तों इस आर्मी वाले की वाइफ को पता चल जाता है कि उसका पति घर आने वाला है, तो उसकी वाइफ एक नकली लड़के का स्टैचू लेकर उसके साथ लेट जाती है। और जब उसका पति फूल लेकर घर के अंदर आता है तो वो अपनी पत्नी को किसी और के साथ देखकर फूलों को फेंक देता है और बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाता है। गाइस ये आर्मी वाला उसके आगे क्या करने वाला है उसको जानने से पहले अगर आप भी एक जादू देखना चाहते हो तो मोबाइल की स्क्रीन पर आपको रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। अगर आप उस पर क्लिक करोगे तो वह ब्लैक कलर का हो जाएगा। यकीन नहीं होता तो एक बार करके देखो। दोस्तों ये फौजी वहीं पर रखा एक डंडा उठा लेता है और सोचने लगता है कि आखिर ये कौन है इसके पास। तो फिर ये फौजी अपनी वाइफ को डंडा मारने वाला ही होता है कि तभी उसकी वाइफ उठ जाती है और ये फौजी भी डंडा मारने से रुक जाता है और फिर उसको पता चलता है कि ये नकली लड़के का स्टैचू है और उसकी वाइफ उसके साथ प्रैंक कर रही थी।